हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू विंक ब्लिंक टून। आज हम बनाएंगे एक फ्लावर। एक स्क्वायर पेपर लिया मैंने और उसको मैंने ट्रायंगल फोल्ड किया। अगेन मैंने ट्रायंगल को वन मोर फोल्ड किया। जैसे कि मैंने वीडियो में क्रीज बनाई है, आप भी वैसे अच्छे से क्रीज बना लीजिए, जिससे कि हमें फोल्ड करने में ये इजी हो जाए। अपर एजेस को भी मैंने लोअर एजेस की तरह फोल्ड किया है। अब ये डायमंड की शेप के जैसा दिखेगा। देखा फ्रेंड्स, ये एक डायमंड लीफ रेडी हो गई है। फ्रेंड्स, इस तरह की हमें 6 लीव्स चाहिएंगी। तो लेट्स स्टार्ट। आई एम टेकिंग द लीफ वन बाय वन। फ्रेंड्स, प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल एंड लाइक द वीडियो। As you see in the video, I'm sticking leaf one by one. Three leaves को stick करके मैंने दो bunch बना लिए हैं। अब मैं उन दोनों को stick कर दूंगी। Total 6 leaves को हम एक दूसरे से stick कर देंगे। देखिए कितना beautiful लग रहा है। अब मैं फ्लावर के लिए एक स्टिक बनाने जा रही हूँ। इसके लिए मैंने एक ग्रीन पेपर लिया है। एक वुडन स्टिक पर मैं पेपर को रोल करूँगी, जिससे कि हमारे पास फ्लावर के लिए एक स्टिक रेडी हो जाएगी। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। अब नेक्स्ट मैंने एक येल्लो कलर का नियॉन शीट लिया है। लगभग 3 इंच की स्ट्रिप को मैंने डबल कर लिया है। अब मैं इसमें छोटे छोटे कट लगाऊंगी सीजर से और इससे हम फ्लावर का मिडिल पोर्शन रेडी करेंगे। एज यू सी इन दिस वीडियो, द थिन स्ट्रिप्स लुकिंग वेरी ब्यूटीफुल। नेक्स्ट आई स्टिक द बोथ एंड्स ऑफ द पेपर विद द हेल्प ऑफ ग्लू। फ्रेंड्स, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। देन आई रोल द पेपर स्ट्रिप ऑन द ग्रीन स्टिक for making middle part of the flower. अब मैं फ्लावर के लिए लॉन्ग ग्रीन लीव्स बनाने वाली हूँ। मैंने पेपर पे ड्रॉ कर लिया है लीफ की शेप को। अब मैं उसे कट कर रही हूँ। कट करके मैंने दो लीव्स बना लिए हैं। अब हमारे पास फ्लावर के लिए तीनों पार्ट रेडी हैं। अब मैं इन्हें आपस में स्टिक करके एक ब्यूटीफुल पर्पल फ्लावर बनाने जा रही हूँ। दिस फ्लावर लुकिंग वेरी अमेजिंग इन आर फ्लावर पॉट एंड इट इज़ वेरी इजी टू मेक। फ्रेंड्स, प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल, लाइक माई वीडियो एंड शेयर योर वैल्यूएबल कमेंट्स, सो आई मेक वीडियोज मोर एंड मोर यूजफुल फॉर यू। थैंक यू सो मच फॉर योर लव एंड सपोर्ट। बाय फ्रेंड्स।